दोस्तों आज हमारे पास है जीप रेंगलर स्पोर्ट गाड़ी है। इसमें मसला क्या हुआ कि रास्ते में अचानक गाड़ी बंद हो गई। अभी क्रैंक हो रहा है लेकिन स्टार्ट नहीं हो रहा है, तो स्कैनर के बगैर कैसे हम इसको चेक करेंगे। स्कैनर के बगैर स्कैनर के बगैर गाड़ी को हम कैसे चेक करते हैं। गाड़ी को जब क्रैंक करते हैं तो चेक इंजन लाइट भी आता है, और क्रैंक करने के टाइम इसका जो आरपीएम है ये ऊपर जाता है। तो इसका मतलब है कि इसका क्रैंक सेंसर बिल्कुल सही काम कर रहा है। तो मैन्युअली तरीके से सबसे पहले इसको चेक करेंगे, स्पार्क, फ्यूल, और उसके बाद फ्यूज़ चेक करेंगे सारे, और उसका फिर रीज़न चेक करेंगे कि क्यों ऐसा हुआ। सबसे पहले हम चेक करते हैं, अगर आपके पास स्कैनर नहीं है तो आप सिंपली कैसे गाड़ी को डायग्नोस कर सकते हैं। तो स्कैनर में भी सब टाइम फॉल्ट नहीं निकलता है, आपको मैन्युअली तरीके से भी चेक करना पड़ता है। तो यहाँ पे मैंने इसमें स्पार्क प्लग लगा लिया है। तो क्रैंक करने के टाइम कोई स्पार्क नहीं आ रहा, जैसा कि आप देख सकते हैं, कोई स्पार्क नहीं आ रहा। तो नेक्स्ट स्टेप होगा फ्यूज चेक करेंगे। फ्यूज भी सही है तो उसके बाद हम चेक करेंगे फ्यूल। स्टेप बाय स्टेप इसको चेक करते हैं। तभी चेक करते हैं फ्यूज। इसके फ्यूज को कैसा डायग्नोस किया जाता है, ये जीप के फ्यूज को कैसे हम मालूम कर सकते हैं कि ये फ्यूज किस चीज़ के लिए है। सेकेंड स्टेप में हम फ्यूज देखते हैं। यहाँ पे भी फ्यूज़ है और कुछ फ्यूज़ ग्लो बॉक्स के अंदर भी है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे एक फ्यूज़ ख़राब है, इसका फ्यूज़ शॉर्ट हो गया है, फ्यूज़ हो गया है 25 एम्पेयर का। तो सबसे पहले इसको निकालते हैं और देखते हैं कि ये किस चीज़ का फ्यूज़ है। तो हमने इसको निकाला है, फ्यूज़ पे शॉर्ट हो गया है। उसके बाद चेक करेंगे गाड़ी को, अगर स्टार्ट हो गया तो फ्यूज़ सब तो चेंज करना इतना बड़ी बात नहीं। सबसे पहले इसका फॉल्ट ट्रेस करना होता है कि ये क्यों फ्यूज़ उड़ गया। कभी भी गाड़ी का अंदर फ्यूज़ उड़ जाता है तो आपने ढूंढना है कि ये फ्यूज़ उड़ा क्यों, इसका रीज़न तलाश करना है। इसका रीज़न तलाश करना है कि ये फ्यूज़ उड़ा क्यों है। तो फ्यूज़ हमने दूसरा लगाया, कोई शॉर्ट सर्किट हो सकता है इसमें। स्टार्ट करो। तो जीप में जो कॉमन शॉर्ट सर्किट होता है वहाँ पे मैं आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। गाड़ी तो स्टार्ट है लेकिन इसका ये फ्यूज़ देखते हैं कि ये किस चीज़ के लिए है। रिले के साथ में 25 एम्पेयर का फ्यूज़ है। आपने इसको चेक कैसे करना है, आपने सिंपली इसको उल्टा करना है कवर को। जैसे ही कवर लगते उसके हिसाब से आपने इसको बस सिर्फ उल्टा ही करना है। तो यहाँ पे ये जो फ्यूज़ है ये M
ये फ्यूज़ हमने यहाँ पे सर्च किया, ये ASD का है। ASD वायरिंग डायग्राम इंजन परफॉर्मेंस में जब आप चेक करेंगे ASD रिले से ये जो इलेक्ट्रिक निकला हुआ है, तो फिर इंजन परफॉर्मेंस में चेक करेंगे। अगर यहाँ पे नहीं मिला तो जैसे हमने इसको हिलाया, ये कनेक्टर को हिलाया, फ्यूज़ शॉर्ट हो गया। दोबारा M19 फ्यूज़ था। तो इस तरह आप इसको ट्रेस कर सकते हैं। ये फ्यूज़ दोबारा उड़ गया है, शॉर्ट हो गया है। खाली पूछूं तो वायर खींचने से फ्यूज़ दोबारा शॉर्ट हो गया है। तो अब हम इसका शॉर्ट देखते हैं कि कहाँ पे है। जब शॉर्ट मिल जाता है, फॉल्ट मिल जाता है, तो उस टाइम काम का मज़ा होता है। काम का मज़ा आता है जब आपको शॉर्ट मिल जाता है। जब फॉल्ट नहीं मिलता, ऐसा ही आप फ्यूज़ लगा के कस्टमर को गाड़ी दे देते हैं, तो फिर उसका कोई फ़ायदा नहीं है। रास्ते में फिर भी बंद हो सकता है। तो यहाँ पे कोई चीज़ शॉर्ट है, ये पट्टी के नीचे कुछ चीज़ शॉर्ट है। हम इसको पूरा खोलेंगे। तो ये मैंने टेस्टर लगा लिया है, पॉजिटिव पे, बैटरी के पॉजिटिव पे लगाया है और फ्यूज़ के साथ लगाया है। तो जैसे हम इसको खींचते हैं यहाँ पे, तो ये लाइट तेज़ हो जाता है। तो यहाँ पे शॉर्ट है। अब इसको खोलते हैं और जो फॉल्ट की जगह है वो आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। जैसे हम इसको खींचते हैं, ये लाइट तेज़ हो जाता है। तो यहाँ पे शॉर्टेज है। तो ये इसका पतरी है, यहाँ पे वायर लग रहा था यहाँ पे, और यहाँ से शॉर्ट हो गया है। तो जीप में अक्सर यहाँ पे शॉर्ट आता है। ज़्यादातर गाड़ियों का मैंने देखा है, किसी का 5 वोल्ट यहाँ पे लग के शॉर्ट हो जाता है। अगर आपके पास भी जीप है और उसमें कोई ऐसा इशू आ रहा है, तो सबसे पहले आपने यहाँ पे वायरिंग चेक करना है, क्योंकि इसमें बहुत सारे वायरिंग है। 5 वोल्ट का भी है और इग्निशन कॉइल के फ्यूज़ भी है, बहुत सारे हैं। तो अभी देखते हैं कि कहाँ पे ये शॉर्ट हो रहा है, यहाँ से कौन सा वायर लग रहा है। ये वायर का पूरा बंडल होता है, कोई भी वायर इसमें शॉर्ट हो सकता है, कोई भी कोड आ सकता है। तो ये आप जैसा देख सकते हैं, जूम करने के बाद यही फॉल्ट है। ये वायर कट गया था और ये मेन वायर है इंजन ECM का और इग्निशन कॉइल मॉड्यूल का। तो यही फॉल्ट था। थैंक यू फॉर वॉचिंग।